यह तोते का बच्चा ट्रेन की पटरी पर एक नाशपाती का पेड़ लगाता है और फिर उसे हर दिन बहुत सारा पानी भी देता है। अब तोते का बच्चा और पेड़ दोनों बड़े हो जाते हैं। पेड़ में फल लगते हैं और अब तोता हर रोज फलों को खाता है और पेड़ के साथ रहने लगता है। अचानक एक दिन उसी पटरी पर एक ट्रेन आ जाती है और तोता ट्रेन को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन ट्रेन पेड़ से टकरा जाती है और उसे अपने साथ घसीटते हुए ले जाती है। अगले दिन टूटे हुए पेड़ की जगह से एक नया पौधा निकलता है, लेकिन तोता उदास होकर रोने लगता है क्योंकि उसका पुराना दोस्त पेड़ अब नहीं रहा।